सर्दियाँ जब भी आती हैं बच्चों के लिए फ्लू, बुखार, खाँसी ये सब कुछ समझे तोहफ़े में लेके आती हैं। जैसे ही आती है बच्चों बेचारों को कभी खाँसी, कभी बुखार, कभी गला ख़राब ये शुरू हो जाता है। लेकिन अब घबराने की कोई बात नहीं है। मैं आप लोगों को बच्चों की खुराक में 4 ऐसी चीज़ें शामिल करने का बताऊँगी, जो अगर आपने शामिल कर ली तो आपके बच्चों को कभी भी ठंड नहीं लग सकती। सर्दी स्टार्ट होते ही आप चेक करें, मेरी नेवल को जो है ना वो ठंड लग गई थी। उसके बाद मैंने सोचा भई ये भी तो स्टार्ट ही है, तो अभी ये कुछ हो रहा है, बाद में क्या कुछ होगा? अभी कुछ जो है ना इसका सोचना पड़ेगा। फिर मैंने ये 4 काम किए, अगर आप भी ये कर लेंगे समझिए ਤੁਹਾਡੀ ज़िंदगी आसान होगी। उसमें सबसे पहला काम है कहवा। अब कौन-सा कहवा मैं आपको कह रही हूँ, इसका मैं ये बड़ों और बच्चों दोनों के लिए बेस्ट है, ठीक है? इसको बनाने का तरीका बताती हूँ। ये मैंने 2 कप पानी लिया, 2 कप के हिसाब से मैं बना रही हूँ। 2 कप पानी लिया, उसमें मैंने ये कुछ चीज़ें ऐड की हैं। सबसे पहले तो इसमें है जी सौंफ, सौंफ है तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब, ठीक है? ये हमने ले लेनी है, उसके अलावा हमने लेनी है दालचीनी का टुकड़ा इतना सा, 2 कप के हिसाब से उसमें इतना ही डलेगा, बहुत ज़्यादा नहीं डलेगा फिर बच्चा पिएगा नहीं, बड़े तो चलो पी ही लेते हैं। फिर उसमें डालेंगे 1 लौंग, 2 भी डाल सकते हैं लेकिन ज़्यादा तेज़ ना हो जाए इसलिए मैंने 1 ही डाला है। फिर 1 इलायची लेनी है, मुँह खोल के डालनी है, ये नहीं बंद बंद करके नहीं डालनी। फिर अदरक का छोटा-सा टुकड़ा, मैंने इसको 2 पीस कर लिए, ये। अब हमने इसको ऐड कर देना है उस पानी में, पानी थोड़ा-सा जो है वो गर्म हो गया, उसमें मैंने इसमें इसको डाल दिया। अच्छा, अब इसको हमने करना है बॉयल जब हल्की ही आँच पे बिल्कुल जो दम वाली आग होती है ना, उस पे इसको पकाना है, ठीक है? तो ये जब पक-पक के थोड़ा-सा कम रह जाएगा ना, तो आपने जो है वो बच्चे को दे देना है। अब इसके अंदर आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं और शहद भी ऐड कर सकते हैं, ताकि इसका फ्लेवर बन जाए, मीठा लगे तो बच्चा पी ले। नेमल तो इतने शौक से पीती है ना ये, वो मुझसे खुद कह के माँगती है, मम्मी मुझे जूस दे दो, वो जूस समझती है ये शायद जूस है। तो मैं उसको रोज़ तो नहीं बल्कि अल्टरनेट डेज़ पे उसको दे देती हूँ। लेकिन उस स्टार्ट में उसने बड़ा तंग किया था तो पीती नहीं थी। तो ये जो सिरिंज आपको नज़र आ रही है जिससे हम बच्चों को मेडिसिन वगैरह देते हैं, मैं पहले उसमें डाल के उसको देती थी, मेडिसिन की तरह ही देती थी। क्योंकि तब ये बीमार हो गई थी ना सर्दियों के स्टार्ट में जैसे मैंने आपको बताया, तो मैं इसमें डाल के देती। आप भी कोशिश करें अगर चम्मच से बच्चा पी लेता है चम्मच से पी दे दें, अगर सिरिंज में डाल के देता है और अगर तो वो कप में पी लेता है या फीडर में पी लेता है तो बहुत ही अच्छी बात है। ये फीडर में नहीं पीती, इसलिए मैं उसको सिरिंज में भी दे देती थी पहले, अब कप में पी लेती है। अच्छा, दूसरी चीज़ है जी अंडा। जैसे ही सर्दियाँ आती हैं बच्चों को आप रोज़ाना नहीं तो 1 दिन छोड़ के 1 दिन बाद अंडा ज़रूर दिया करें और अंडा आपने फुल बॉयल नहीं करना, जैसे ये आप लोगों के सामने है, हाफ़ बॉयल जो एग होता है ना वो आपने बच्चों को जब देना है, हल्का-सा ऊपर नमक डाल दें ताकि वो बिल्कुल टेस्ट अजीब ना लगे नमक के बगैर इसलिए। और मैं यही करती हूँ, नेमल को तकरीबन रोज़ ही दे देती हूँ। कभी ऐसा होता है कि भई नागा हो जाए वरना मैं रोज़ ही दे देती हूँ। अच्छा, तीसरी क्या चीज़ है? तीसरी चीज़ है जी शहद। लेकिन शहद आप पहले ये देख लें ख़ालिस है या नहीं। ख़ालिस शहद की ये निशानी होती है वो जमता नहीं है। वो जिस तरह आप उसको हिलाएँगे बोतल को ना तो वो लिक्विड की फ़ॉर्म में रहता है। नीचे चीनी-चीनी जो जमती है ना वो नहीं होती। ठीक है? आप बच्चे को वैसे ही शहद दे दें, अगर वैसे नहीं पीता तो दूध में डाल के दे दें। तो मैं कभी वैसे ही उसको खिला देती हूँ नेमल को, कभी दूध में डाल के उसको दे देती हूँ। दोनों तरह से जो है ना वो आराम से पी लेती है। चौथी चीज़ है जी फ़िश। फ़िश जो है बहुत ही अच्छी चीज़ है बच्चों और बड़ों दोनों के लिए। अब तो सर्दियाँ आ चुकी हैं और मछली तो मार्केट में इतनी आई हुई है ना, अगर आप अफ़ोर्ड कर सकते हैं तो बच्चों को मछली जो है वो ज़रूर दें। एक ही दफ़ा मैं उसको मैरिनेट करके रख लेती हूँ फ्रीज़र में, फिर रोज़ाना के कभी 1 पीस, कभी 2 पीस जो है ना उसको दे देती हूँ। और मछली साफ़ करने से लेकर उसको मैरिनेट और फ्राई करने तक का सारा तरीका मैंने वीडियो में बताया, मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट अटैच कर रही हूँ। ये 4 काम आप कर लें जो मैंने आपको बताए, आपका बच्चा माशाल्लाह एक्टिव रहेगा, सर्दी से बचा रहेगा और इस तरह बंदरों की तरह छलांगे लगाएगा जैसे मेरा लगा रहा है। और सर्दी जैसे-जैसे ज़्यादा हो तो बच्चों के कपड़ों की लेयर जो है ना बढ़ाते जाएँ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और मज़े-मज़े की टिप्स के लिए और रेमेडीज़ के लिए मेरे चैनल देखते रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।